छिंदवाड़ा से इस वक्त बड़ी जानकारी मिल रही है। जहरीली शराब से मौत के मामले में ये बड़ा अपडेट। मामले में एसआईटी को बड़ी सफलता मिली है। जहरीले केमिकल का सप्लायर गिरफ्तार हो चुका है। 3 दिन की पुलिस रिमांड पर इस सप्लायर को भेजा गया है। केमिकल सप्लाई करने का आरोप है तो शैलेश पंड्या को गिरफ्तार किया गया है। जहरीली शराब से 25 बच्चों की मौत का मामला सामने आया था। अब 10 आरोपियों को अब तक गिरफ्तार किया जा चुका है और अब इस शख्स से पूछताछ तेज हो चुकी है।